नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक डीजे में। दोस्तों, टेक की बात टेक डीजे के साथ किस ताजा तरीन एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं साउंड कंपैरिजन करूंगा दोस्तों बोट के दो स्पीकर्स BS1200 और 1300 के बीच। तो कंप्लीट साउंड टेस्ट करेंगे और देखेंगे आपके कौन सा स्पीकर आपके लिए बेहतर है। दोस्तों, तो ये दोनों ही स्पीकर्स को मैंने अपने ब्लूटूथ से अटैच कर दिया है। दोस्तों, तो ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ और करते हैं इसका साउंड टेस्ट एक एक करके। दोस्तों, These ocean waves, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here, no one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where there's a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. Out here, no one else out here. Find ourselves out here. We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Here with you. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने किया साउंड कंपैरिजन इन दोनों स्पीकर का, यानी कि बोट के BS1200 और 1300 का। अब इन दोनों के साउंड की मैंने क्वालिटी चेक करी दोस्तों, तो थोड़ा बहुत अच्छी क्वालिटी का साउंड इस वाले स्पीकर में ज़्यादा आ रहा था, क्योंकि ये स्टीरियो स्पीकर है और ये मोनो स्पीकर है दोस्तों। तो यही इन दोनों में अंतर है। अब बाकी आपने वीडियो में देख ही लिया होगा दोस्तों। और इनसे रिगार्डिंग जो अलग अलग वीडियोज़ हैं दोस्तों, इसकी भी अनबॉक्सिंग की और कंप्लीट रिव्यू की वीडियो मैंने बना रखी है। इससे पहले आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। और इस BS1300 मॉडल की भी मैंने इससे पहले अनबॉक्सिंग और कंप्लीट रिव्यू की वीडियो मैं बना चुका हूँ दोस्तों। और आप जाकर देख सकते हो दोस्तों, दोनों ही स्पीकर्स के जो अलग अलग रिव्यूज़ हैं। और आज की वीडियो में मैंने इन दोनों का कंपैरिजन करके देखा दोस्तों। बस ये है कि साउंड क्वालिटी में थोड़ा अपर हैंड इसको मैं दूंगा दोस्तों। बाकी डिज़ाइनिंग में कोई कमी नहीं है दोस्तों। दोनों ही प्रीमियम लुक के डिज़ाइनिंग में आते हैं और काफ़ी अच्छा इनका स्टैंडर्ड है। जो रबर है, इनका रबर का जो कोटिंग होती है बहुत ही डिसेंट क्वालिटी की है दोस्तों। काफ़ी स्टर्डी है और लुक वाइज बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों। और जो मेरे नए व्यूअर हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, उस पर ऑल पर क्लिक करें दोस्तों, ताकि ये नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले।